तऽ बात करै छी लोक सबसँ कि मैथिलीके स्टॉल सब लागल छै आओर कते रुचि छनि पुस्तक मेलामे आओर खास कऽ रुचि छनि मैथिली किताब सबमे। मैम, मैथिली किताब एहि मचानपर तऽ हम पहिल बेर आबि रहल छी ने पोथी घरमे। जेना हम कहबे केलहुँ, हम अमित झा जी आओर अरुणाभ सौरभ मैथिलके कवि सब छथिन, ओ हमरा बतेलथि जे पोथी घर जाउ अहाँ, अहाँके ओतऽ किताब बहुत नीक नीक भेट जायत। ताहि दुआरे हम सबसँ पहिले आइ पहिल दिन एलहुँ हँ आओर हमसब ऑफिशियल टूरसँ आयल छी एतऽ। तऽ पहिले हम एतहि एलहुँ हँ आओर मैथिलीके किताब, डिक्शनरी, शब्दकोश आओर जे कहानी खिस्साके किताब सब भेटत से सब हम एतऽसँ कीन कऽ आइ लऽ जायब, कियाकि ओनाहितो आइ काल्हि सरकारो जे छै भाषापर काफी काज भऽ रहल छै अलग अलग संस्थामे। जेना एक भारत श्रेष्ठ भारतमे मैथिलीमे NCERT काज कऽ रहल छै, एनाहिते भारतीय भाषा समिति शेड्यूल लैंग्वेज जे आठवीं अनुसूचीमे ओहिमे काज भऽ रहल छै। तऽ ओहि लए बहुत लोग एथिन। हमरा लगैए शनि रविमे एतऽ बहुत लोकके अयबाक चाही जे आबि कऽ किताब सब लेथिन, पढ़थिन अपन। अगर मैं आओर NEP ओ कहलकै ने जे मातृभाषामे पढ़ू। जे चीज हम मातृभाषामे जल्दी समझि सकै छी, बाजि सकै छी, ओ अन्य भाषामे ओतेक बढ़िआँ जकाँ हम व्यक्त नहि कऽ सकै छी। अबै हम तऽ वस्तुतः संस्कृतके छात्रा छी, रिसर्च स्कॉलर संस्कृतके छी, मुदा मैथिलके आब पढ़ैके प्रयास केलहुँ। आइ जेना हम गोविन्द झा जीके व्याकरण पढ़लहुँ हँ तऽ ओहिमे कई चीज हमरा लागल, जेना उच्चारण स्थान जे संस्कृतमे छै उएह छै, लेकिन जेना न, म आओर न के उच्चारण स्थान मैथिलमे मना कऽ कऽ अङ्गके स्थान देल गेलैए। तऽ कई नया नया चीज भेटल। एहिसँ हमरा सभसँ बेसी रुचि भेल जे आइ हम पहिले 3 टा आइ मैथिलीके मचान एतऽ पुस्तक मेलामे छै तीन गो जगह, ओहिपर जा कऽ हम मैथिलीके जतेक किताब हमरा हिसाबे भऽ सकत कीन लेब, लऽ कऽ जायब। फेर पुस्तक तऽ अपन कहियो यूज कऽ सकै छी, एहन पूँजी अछि, जहन मोन भेल तहन अहाँ पढ़ि सकै छी एकरा। बढ़िआँ छै। आ चूँकि वएह छै कि मैथिलीके लेल जे छै से जेना कहलखिन, बात भेल रहै, मैथिलीके लेल लोक नहि आबि रहल छै, फुटबॉल कम छै। एहिसँ पहिलेहो मैथिलीके स्टॉल सब लागैत रहलैए, तऽ अहाँ एहिसँ पहिल ई मतलब अहाँ पहिल बेर मैथिलीके अथी स्टॉल पर एलहुँ हेँ या एहिसँ पहिले अहाँ मैथिली किताब सबके जे छै से? नहि, हम हर साल, हर साल मैथिलीके किताब हम लऽ कऽ जाइ छी, चाहे ओ खिस्सा कहानीके होइ, कोनो गीतके होइ, कविताके होइ, बाल कविता, नैनमणि झा, इन सब राइटरके हम लऽ कऽ गेलहुँ हँ। बहुत नीक किताब सब छनि। आओर ओकरा बाद चाहे गीतनाद होइ तऽ मैथिल जे गीत अछि, आइ मैथिली ठाकुर फेमस भेलखिन हँ, मतलब मैथिली ठाकुर, मैथिली दुनू काफी पढ़ि रहल अइ हर जगहपर। तऽ मैथिलीके लेल तऽ अपन किताबके पढ़बाक चाही। हमसब जानै छी, बुझैमे भऽ सकैए हमरा, हम बचपनसँ जन्म एतै तऽ मैथिल एते शुद्ध नहि बाजि रहल छी, लेकिन पढ़ब तऽ जरूर अइ कि हम सीख जायब बढ़िआँ जकाँ। तेहो अथीसँ हम एलहुँ हँ अपन स्टॉलपर अपन किताब सबसँ पहिले लेबै। तऽ केहन लागल स्टॉल पर अहाँके किताब, जे अहाँ सोचलहुँ, जे देखलहुँ से? हम एगो मैथिलीके शब्दकोश लेलहुँ। ओकरा बाद फेर किछु गोनू झाके खिस्सा, हमर बाबा हमेशा कहैत छलखिन गोनू झाके खिस्सा सुनाउ, तऽ ओ किछु किताब लऽ रहल छी जे हम आगाँ अपन परिवारमे बच्चा सबके सुनेबनि आओर मिथिलाके संस्कार आओर जे मतलब अहाँके एतऽ एलहुँ हेँ तऽ संतुष्टि अहाँके किताब भेट रहल अछि? बढ़िआँ किताब भेट रहल। कहैके मतलब हिनका लग कलेक्शन छनि। कलेक्शन तऽ बहुत छनि। एखन तऽ हम देखलहुँ हँ नहि तऽ केना कहू, लेकिन जे हाथमे आबि रहल अइ से लगैए कि हँ, अन्दर देखिए की छै, ओहि हिसाबके किताब छै। मतलब अयबाक चाही मैथिल सबके जते छथिन हमरा, कियाकि दिल्लीमे तऽ बिहारके सब लोग, हर जगहके नामे छै बिहार। कतहु चलि जाउ, विवेक बिहार, प्रीत बिहार, प्रशान्त बिहार। तऽ सब लोकके अयबाक चाही मैथिलीमे लै लए किताब। बहुत बढ़िया सर। अहाँ अहाँ सर, दू शब्द कनि करबै। मुझे मैथिली बोलने नहीं आती। अच्छा, बहुत बहुत बढ़िया सर। हिंदी में बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप हैं कहाँ से सर पहले तो? मैं बिहार से हूँ। मेरी मातृभाषा भोजपुरी है। लेकिन मैथिली की किताबें भी पढ़ता हूँ, और अनुवाद में भी और ओरिजिनल भी। अभी किन किन को आप पढ़ रहे हैं मैथिली में? प्रायः मैथिली के जो भी महत्वपूर्ण साहित्यकार हैं, उन सबको पढ़ता हूँ। अभी यहाँ पर जो आए हैं आप, तो आपको संतुष्टि, मतलब पुस्तक आपको मिल रही है जो आप सोच रहे हैं या देख रहे हैं, आपको लग रहा है कि हाँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अभी आए हैं तो कलेक्शंस आपको मिल रहे हैं क्या? बेशक यहाँ मिला है, लेकिन सब कुछ नहीं मिला। ये छोटी भाषाओं के साथ, मैथिली हो, भोजपुरी हो, उनके साथ एक दिक्कत है कि उनके लिए किताबों की कोई ऐसी दुकान नहीं होती या कोई ऐसी जगह नहीं होती जहाँ सारी किताबें आपको मिल सकें आसानी से। ये पोथी घर काफ़ी अच्छा है कि मैथिली का बहुत अच्छा कलेक्शन विश्व पुस्तक मेले में इनके पास है, तो ये तो काफ़ी अच्छा है। ये और अच्छा होना चाहिए। तो सर, मैथिली का तो है, भोजपुरी का भी यहाँ पर कहीं आपको मिला कुछ दिखा? भोजपुरी की किताबें भी बहुत जगह हैं, बिखरी हुई हैं। एक सर्वभाषा ट्रस्ट है जिसके पास भोजपुरी की किताबें हैं। इवन अब हिंदी के जो महत्वपूर्ण प्रकाशक हैं जैसे राजकमल प्रकाशन, वो मैथिली में भी किताबें छापते हैं, भोजपुरी में भी किताबें छापते हैं वो लोग। उन्होंने छापी है भोजपुरी में भी। तो आपको बिखरे हुए ये में मिल, नेशनल बुक ट्रस्ट के पास भी आपको कुछ किताबें भोजपुरी की मिलेंगी, मैथिली की भी मिलेंगी, लेकिन एक जगह मिलना मुश्किल है अभी भी। पुस्तक मेला में क्या एक्सपीरियंस है आपका? आप बाकी घूम रहे हैं, जो घूम रहे हैं वहाँ क्या लग रहा है, कैसा है? मतलब पुस्तक मेला की बात करते हैं। पुस्तक मेला जाहिर है जिन्हें किताब पसंद है उनके लिए बहुत अच्छा अवसर है ये। और ये 2 साल के बाद तीसरे साल में ये पुस्तक मेला लग रहा है, तो काफ़ी इंतज़ार था सबको। तो जो भी हो रहा है वो अच्छा हो रहा है। पहले की पुस्तक मेला उम्र अब में कुछ अंतर है? एक बात मुझे लगता है, ये हॉल वगैरह तो बहुत बेहतर है, लेकिन माने जिन लोगों ने यहाँ स्टॉल लगाए हैं उनको महंगा पड़ रहा होगा ये काफ़ी ना, तो कहीं ना कहीं किताब खरीदने वालों पर भी उसका असर पड़ता है। व्यवस्था कुछ ऐसी होनी चाहिए, इस पे सब्सिडी दी जानी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। अगर ये स्टॉल का किराया सस्ता होगा तो शायद और ज़्यादा अच्छा होगा किताब खरीदने वालों के लिए।